हेलो एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ दिस चैनल है। दिस इज डॉक्टर अनूप वर्मा और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कफ सिरप्स के ऊपर। कौन से कफ सिरप ड्राई कफ के लिए है, कौन से सिरप वेट कफ के लिए है, कौन से सिरप आस्थमेटिक पेशेंट के लिए है और सबसे अच्छी सिरप कौन सी है एलोपैथिक में। ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे इस वीडियो में, तो आखिरी तक हमारे साथ बने रहिए। ये जानते हैं पहला ड्राई सिरप के बारे में। कौन कौन से हैं जो ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो सबसे पहले है कोरेक्स डीएक्स, कोडी स्टार डीएक्स, जेडेक्स, आस्थाकाइन डीएक्स और जो स्टार डीएक्स। तो जो भी सिरप है जिनके अंदर डीएक्स लगे हुए हैं यानी कि डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन है, और जो भी सिरप के अंदर डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन और क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट कॉम्पोजिशन है, सॉल्ट है, वो सभी सिरप ड्राइव कप के लिए इस्तेमाल होंगे। तो हमें ड्राइव कप के लिए सबसे पहला चुनाव ये देखना है कि सिरप के अंदर डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन होना जरूरी है। अगर डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन है तो उसको हम सूखी खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं कि वेट कफ के लिए कौन से सिरप बेहतर हैं। तो एम्ब्रोडिल एस हो गया, एलसीएफ एलएस हो गया और प्रिस्टियन हो गया। तो प्रिस्टियन तो अधिकतर टीबी वाले पेशेंट भी इस्तेमाल करते हैं। टीबी वाले पेशेंट को भी प्रिस्टियन दिया जाता है। तो जिसके अंदर एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लाइड और साल्बुटामोल हो या फिर लिवोसाल्बुटामोल हो।